इस एसी के अंदर लीकेज कहाँ होगा, 2 महीने में लीकेज हो गया। आओ चलो तुम लोग को बताता हूँ। तो हम लोग गए थे ये एसी चेक करने, जिसके अंदर कूलिंग बिल्कुल भी नहीं आ। तो हम लोग ने इसका गैस चेक करे, गैस भी 0 बता। तो हमने आउटडोर का कवर खोला तो हमें तो नट पर ही ऑयल बहुत सारा दिख रहा था। तो हमने 1.4 का नट खोल कर देखा तो वहाँ पर ही ऑयल बहुत सारा जमा था। तो हमने उसको अच्छे तरीके से हीट करके पूरे ऑयल को जला दिया और फिर उसके बाद हमने F8 का नट अच्छे तरीके से टाइट कर दिया और 1.4 को नट पर हमने वाल लगा दिया और 1.4 की एलेंकी बंद कर दिया। फिर हमने लाइन लगा, ये हमारा नाइट्रोजन प्रेशर आउटडोर के अंदर जा रहा है। फिर हमने 370 प्रेशर डाल दिया, प्रेशर को हमने एलेंकी बंद कर दिया, वाल भी बंद कर दिया। हमने प्रेशर को होल्ड पे रख दिया है, कल आकर चेक करेंगे, प्रेशर ओके निकलेगा तो हम इसके अंदर गैस डाल देंगे, हमारा लीकेज का प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। अगर आप वीडियो पर नए हो तो वीडियो कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। प्लीज़ भाई लोग यार वीडियो को लाइक कर दिया।